already done. Few topics we have already covered. Make me host. Ma'am, no problem. Otherwise, if you are busy, then I will do myself. No. Okay. Just a minute. Now, Anu ma'am, you are host. So, beta, we were doing chapter Greenland, lesson number 6. We have already done about the climate and the location of Greenland and some natural phenomena which are source of attraction for the tourist. We have already done it. So, today we are to do about the vegetation of Greenland. Vegetation means, what do you mean by vegetation? Vegetation means to grow. Whatever the crops are growing over there, that is called vegetation. As you already know, this is a cold desert. Greenland ko cold desert kaha jata hai. यहाँ पे हमेशा स्नो कवर्ड एरिया रहता है और टेम्परेचर इज ऑलवेज बिलो 0 degree. सो नथिंग ग्रोज हियर. समर्स आर वेरी शॉर्ट. बहुत थोड़े टाइम के लिए, बहुत कम टाइम के लिए समर्स आती हैं. उसमें भी टेम्परेचर जो है -5 degree रहता है. हमारे लिए दैट इज विंटर ओनली. But for these people, for the people of Greenland, this time is summer, जो कि मई से जुलाई तक रहता है. उस टाइम पे यहाँ पर कुछ प्लांट्स ग्रो करते हैं, जैसे कि मॉसेस, लिकन्स. सी आई एम गोइंग टू शो यू मॉसेस, लिकन्स. यू कैन सी द पिक्चर्स ऑल्सो. Grasses, some type of bushes, small bushes are grown here. Trees cannot grow here. Trees jo hai yahan pe grow nahi karte hain because this is a cold desert. Chote chote jo plants hai wo grow karte hain, which becomes fodder for the animals. Animals ko chara mil jata hai. Fodder ka kya meaning hai? Chara. Animals usse apna khana banate hain. खाने की तरह यूज करते हैं. सो दीज टाइप ऑफ थिंग्स आर ग्रोन हियर. कुछ टाइम के लिए कुछ फ्लावर्स भी ग्रो करते हैं, लेकिन वो बहुत शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम है. जैसे कि करंट्स, क्रैनबेरीज, ब्लूबेरीज ऑल्सो ग्रो हियर इन दीज एरियाज. लेकिन यहाँ पे कोई भी, देयर आर हार्डली एनी ट्रीज. कोई ट्री, हार्डली एनी ट्री मतलब कोई ट्री होता ही नहीं है. Clear? These are the significance of the cold desert. अगर आपको question घुमा करके भी पूछा जाए ना, what are the significance of the cold desert? You can write these type of things also. Cold desert है, nothing grows here, very little plants, very short heighted plants like grass, mosses, bushes, small bushes grow here. Only for a short period of time, there is no tree at all because the area is covered with the thick snow. Clear? Next topic is wildlife. Wildlife means the animals. देखो last your PT2 exams में भी you got confused. कुछ बच्चों को wildlife का question पूछा गया था. They did about vegetation. Vegetation means the things which grow there. Or wildlife means the animals, wild. You can correlate vegetation ko vegetables which grow, hai na, isko correlate kar sakte ho. Wildlife matlab wild animals. Animals ke bare mein pucha jaye. Last jo exams hue the PT2 mein, some students did this mistake. So I am telling you this thing because I don't want ki other students can commit this mistake. Don't get confused. Vegetation and wildlife are different things.
अगर वेजिटेशन पूछा जाता है तो आपने थिंग्स ग्रो के बारे में बताना है, अगर वाइल्ड लाइफ पूछा जाता है तो एनिमल्स के बारे में बताना है, विच आर सर्वाइविंग देयर, विच आर फाउंड देयर. सो मैनी एनिमल्स आर फाउंड हेयर, पर उनकी स्पेशलिटी होनी चाहिए, दे मस्ट हैव थिक फर, उनके थिक फर होनी चाहिए, सो दैट दे कैन अडेप्ट देमसेल्फ, दे कैन टॉलरेट द हार्श वेदर कंडीशंस ऑफ दिस एरिया, लाइक रेनडियर, पोलर बियर, मिंक, मस्क ऑक्स, आर्कटिक फॉक्स, ये एनिमल्स, सारे जो एनिमल्स हैं, यू कैन सी द फ्रॉम द पिक्चर्स ऑल्सो, सब एनिमल्स के यहाँ पे थिक फर है जो कि इनको सर्दी से, इतनी एक्सट्रीम कोल्ड से बचाती है. वन फेम एनिमल हस्कीज, हस्कीज जो है दोज आर वेरी हेल्पफुल फॉर द पीपल ऑफ ग्रीनलैंड. हस्कीज जो है वुल्फ लाइक एनिमल्स हैं जो कि यहाँ पे मिलते हैं, ये डॉग्स के जैसे हैं, वुल्फ लाइक डॉग्स, और ये इनका डोमेस्टिक एनिमल है. जैसे हमारे डॉग्स जो हैं हम अपने घर में पैट रखते हैं, तो दे आर ऑल्सो having huskies as a domestic animal over there, because huskies help them in hunting the animals. वहाँ के लोगों की help करते हैं वो, hunting के time पे उनको use करते हैं, या फिर sledge pull करने के लिए, स्लेजेस को पुल करने के लिए भी हस्कीज को यूज किया जाता है. दे आर मेनली यूज्ड इन हंटिंग एंड पुलिंग स्लेजेस. क्लियर मैम? गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग बेटे, डोंट डिस्टर्ब इन बिटवीन. ओके, सो दीज एनिमल्स हैव थिक फर विच प्रोटेक्ट देम फ्रॉम द हार्श विंटर्स, बहुत ज्यादा सर्दी में इनको बचाती है. एक्वेटिक लाइफ इज ऑल्सो अवेलेबल, क्योंकि आपको पता है ये आइलैंड है, आइलैंड की चारों तरफ वाटर है, वाटर चाहे वो फ्रीज्ड फॉर्म में आए, स्नो है, वो जमा हुआ पानी है, लेकिन वहाँ पर भी एनिमल्स रहते हैं. कई वेरियस स्पीशीज ऑफ फिश आर फाउंड हियर, कई तरह की फिशेज जो हैं वो यहाँ पे मिलती हैं, लाइक सैल्मन, कॉड, ट्राउट, ये इस तरह की फिशेस जो है यहाँ पर ग्रीनलैंड की सराउंडिंग जो कोस्टल एरिया है, जो कि वाटर बॉडीज है, वहाँ पर ये मिलते हैं, और ये बहुत कंट्री के इकोनॉमी के लिए बहुत फ़ायदा करती हैं. श्रिम्प और फिश जो है ये एक्वेटिक एनिमल्स हैं जिसको ये एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करके दूसरे देशों में इसको भेजा जाता है, दूसरे देशों में इसको भेजा जाता है, और उसके बदले में दे अर्न मनी. सो इन दिस वे दीज एक्वेटिक एनिमल्स बिकम सोर्स ऑफ इनकम फॉर देम. ट्रीज यहाँ नहीं होते हैं तो वुड नहीं होती है, तो जब ये एक्सपोर्ट करती हैं ऐसी चीजें, देन दे ब्रिंग इम्पोर्ट करते हैं वुड को. वुड जो है यहाँ पे नहीं होती, क्योंकि ट्री नहीं होते तो वुड भी नहीं होती है, तो इस वुड को ये दूसरी कंट्री से मंगवाते हैं ताकि उससे अपने घर भी बना सकें और स्लेजेस भी बना सकें. साथ में वुड एज अ फ्यूल भी यूज होता है यहाँ पे. क्लियर? सो नेक्स्ट इज, जस्ट ए मिनट, ये एप्पल्स एक टैबलेट. नाउ यू हैव ज्वाइंड आफ्टर 20 मिनट्स. एक्सक्यूज मी मैम. यस, बेटा मेरा नाम पर है होया. व्हाट इज दिस? हाउ आर यू स्पीकिंग बेटे? आवर नेक्स्ट टॉपिक इज अबाउट द ऑक्यूपेशन. Fishing and hunting are the main occupation of the people of Greenland. You know, यहाँ पर
फिश मिलती है, एक्वेटिक एनिमल्स में फिश मिलती है, या उसको वो हंट करते हैं, उसका शिकार करते हैं और उसको बेटे म्यूट योरसेल्फ अरमान रंधावा म्यूट योरसेल्फ अनुमान प्लीज म्यूट हिम सो इस तरह से जो यहाँ के लोग हैं फिश का शिकार करते हैं और पहले टाइम पे ये बोज और हार्पून से शिकार किया करते थे सील्स का वॉलरस का वेल्स का बो और हार्पून यूज करते थे पुराने टाइम पे लेकिन आजकल टेक्नोलॉजी एडवांस होती जा रही है नाउ दे आर यूजिंग राइफल्स और यहाँ के लोग जो हैं बहुत स्किल्ड हंटर्स होते हैं सिर्फ एक सेकेंड के लिए जब भी फिश बाहर आती है सांस लेने के लिए उसी टाइम ये उसका शिकार कर लेते हैं सो इसके लिए बहुत परफेक्शन चाहिए सो दीज पीपल आर परफेक्ट इन हंटिंग द फिशेस और सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट के लिए दे हैव आइस फिशिंग एंड डॉग स्लेड रेसेस जो उनको एंटरटेनमेंट प्रोवाइड करते हैं क्लियर सो नेक्स्ट है पॉपुलेशन एज द वेदर कंडीशंस आर वेरी हार्श वेरी लेस नंबर ऑफ पीपल आर लिविंग हियर यहाँ की पॉपुलेशन जो है पॉपुलेशन की डेंसिटी जो है वर्ल्ड में से सबसे कम है ग्रीनलैंड हैज द वर्ल्ड्स लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी जितने भी लोग रहते हैं वो ज्यादातर कोस्ट लाइन के साथ साथ रहते हैं आइलैंड है आइलैंड मतलब चारों तरफ पानी से घिरा हुआ है तो कोस्ट लाइन के पास पास कोस्टल एरिया जो लैंड एरिया सी वाटर बॉडी के साथ है वहां पर ही ज्यादातर लोग रहते हैं और न्यू जो है वो कैपिटल सिटी है यहाँ की जहाँ पे मॉडर्न फैसिलिटीज सारी हैं और इसीलिए यहाँ पर मैक्सिमम लोग रहते हैं और दे आर हैविंग डिफरेंट लाइफस्टाइल हियर नेक्स्ट कम्स नेचुरल रिसोर्सेस ग्रीनलैंड में चाहे कुछ ग्रो नहीं करता लेकिन नेचर ने यहाँ पे कुछ मिनरल्स दिए हुए हैं लाइक लेड है जिंक गोल्ड कॉपर यूरेनियम ये चीज़ें यहाँ पे सरफेस के नीचे मिलती हैं जिसको माइंस कहते हैं माइंस में मिलती हैं और इसको इन चीज़ों की माइनिंग करके ये दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हैं सो दीज आर द नेचुरल रिसोर्सेज फाउंड हियर नेक्स्ट कम्स इकोनॉमी फिशिंग इंडस्ट्री जो है जहाँ पे फिश को एक्सपोर्ट किया जाता है जिंक मिनरल जो है उसको एक्सपोर्ट करके ये अपने अर्निंग करते हैं इकोनॉमी मतलब अर्निंग्स कैसे वो अपना खर्चा पानी करते हैं सो इन दिस वे दे आर एक्सपोर्टिंग दीज थिंग्स टू द अदर कंट्रीज एंड रेस्ट ऑफ द थिंग्स दे आर इम्पोर्टिंग जैसे कि उनको वुड चाहिए होती है वो दूसरी कंट्रीज से मंगवाते हैं खाने पीने की चीज़ें हैं वो यहाँ पे ग्रो नहीं करती हैं सो दे डिपेंड अपॉन द अदर कंट्रीज फॉर दीज थिंग्स कुछ टाइम के लिए यहाँ पे शीप फार्मिंग या एग्रीकल्चर होता है लेकिन वो भी सदरन ग्रीनलैंड में जो कि कंपेयर टू नॉर्दर्न पार्ट देयर इज सम स्कोप ऑफ फार्मिंग हियर कुछ चीज़ें ही बहुत मैंने अभी पहले भी बताया है वेजिटेशन में भी बहुत कम चीज़ें ही यहाँ पे ग्रो करती हैं नेक्स्ट कम्स ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट means the things the vehicles which are used to go from one place to another sabse pehle to sledges yahan par kyunki har taraf snow covered area hai wahan pe chalna bahut mushkil hai bahut thick snow hoti hai so the people here use sledges un sledges ko ya to reindeer khinchte hai pull karte hai ya fir huskies jo unke डोमेस्टिक एनिमल्स भी हैं उन वो स्लेजिस को खींचते हैं और उसके ऊपर बैठ करके ये लोग एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं
और जब ये शिकार करने के लिए जाते हैं, हंटिंग के लिए जाते हैं, दे यूज कयाक. कयाक जो है वो एक नैरो बोट होती है. नैरो बोट, बहुत छोटी सी बोट होती है, स्मॉल नैरो बोट, जो कि वुड से और सील स्किन से बनी होती है. सील एनिमल जो है एक्वेटिक एनिमल है, और उसकी फर जो है इनको हीट प्रोवाइड करती है. तो ये स्मॉल नैरो बोट जो है उसके ऊपर स्किन स्टील की लगाई होती है ताकि उनको थोड़ी गर्मी मिल सके, वार्मथ मिल सके. कायाक सिर्फ एक पर्सन को ही कैरी कर सकती है. ठीक है, ये बहुत छोटी बोट होती है जो हंटिंग के लिए यूज करते हैं, और इसमें सिर्फ एक ही पर्सन जा सकता है. विमेन और चिल्ड्रन को कैरी करने के लिए, क्योंकि अब छोटे बच्चे तो चला नहीं सकेंगे, है ना, तो उम्मैक बोट होती है जो कि ब्रॉडर बोट होती है, थोड़ी चौड़ी बोट होती है, जो वुमेन और चिल्ड्रन को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाती है. क्लियर? और जो कोस्टल एरियाज के जो डेवलप्ड सिटीज हैं, वहां पर रोड्स बन गई हैं, मॉडर्न फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई हैं, तो रोड्स पे मोटर व्हीकल्स भी चलते हैं, और मोटर व्हीकल्स जो है वहां पर मेन मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट है. आई होप अभी तक आपको ये सारा क्लियर हो गया होगा. नाउ वी आर टू डू दिस थिंग ओनली फॉर टुडे. I will share another screen with you. For this, let me share the another screen. Anu ma'am, please enable me to share my screen once again. Okay, ma'am. Another screen I will show you here. Fill in the blanks will be there, bete. You are to unmute yourself. Only raise your hand first. Manjot, you have doubt? Sanali ma'am, I have made you host. Okay. Aap check karo abhi. Right, ma'am. Manjot, if you have any doubt, bete, unmute yourself and ask me. Ma'am, what is the national animal of Greenland? National animal nahi hai, bete, main domestic animal jo hai, that is husky. Clear? Husky is the main animal found here, which is the which is used here for various purposes, hunting ke liye ya fir dusri cheezon ke liye ye use kiya jata hai. Yeah, so now fill in the blanks will be there. You are to raise your hands and I will ask you to unmute yourself. Only that student will unmute himself or herself. Okay, Vinayak, what do you want to ask? Bete, you have raised your hand. Vinayak, unmute yourself and yes. What are raccoons? Huh? Speak again. What are raccoons? But your voice is not clear. Write in the chat box, or you can ask me later on the phone also. You can ask me. Okay. So let's start. Fill in the blanks. Here is the first blank. Daesh is the largest island of the world. Daesh is the world's largest island. Harshpreet Singh, unmute yourself. Harshpreet, speak up, bete. Unmute yourself, Harshpreet.
and speak. Ma'am, Greenland. Yes, Greenland is world's largest island. Mute yourself now. Next is second. About dash of the total area of Greenland is under snow and ice. Govind. Good morning, ma'am. Good morning. 80%. About 80%. Very good. About 80% of the total area of Greenland is under snow and ice. Good. Next is, Greenland is located towards the northeast of Daesh. Avni Juglan. Avni, unmute yourself, bitte. Yes, speak up. North America. North America is the correct answer. Good. Next is, the continent of Daesh is located. Yes, who will read? Tanishka Sachdeva, read the sentence. And then also, I will not repeat. Hurry up. The continent of Daesh lies around the South Pole. Yes. Ma'am, North America. No, South Pole, beti. South Pole. Dhyan se dekho. Sorry. Which continent lies over there? Ma'am, South America. Mm. Sargon, unmute yourself. Antarctic, ma'am, yes, ma'am, Antarctic. Ma'am, Antarctica. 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 Antarctica is the continent which lies near the South Pole. Clear? Antarctica is the correct answer. Good. Next is, the name Arctic comes from Greek word meaning. What does it mean? Jasum Dhingra, you have raised your hand. Ma'am, beer. Yes, beer. Near the beer, jo hai, iska meaning hai. Good. Next is, Greenland experiences Daesh climate. Greenland experiences Daesh climate. Khushna Gulati, unmute yourself. Yes. Khushna. Very cold. Extremely cold. Good. Very cold, but theek hai, lekin extremely cold is more appropriate. Next is, in Greenland, the average summer temperature is, the average summer temperature is, Parisha Dugal has raised her hand. -5°C. Agar unit bhi dalna hai beti, -5°C is the correct answer. Okay, next is, the midnight sun is present from dash to dash. Aapne months ke name batane hai, kaun se month se leke kaun se month tak rehta hai. So, I will ask from Anmol. Anmol Agarwal. May to Jab. Who is this? Mute yourself, Anmol. Chandra. Anmol, unmute yourself and speak. Ma'am, the answer is May to July. Very good. May to July is the correct answer. Next is the dancing northern lights are also called. Make me host. Amrit Singh, you make me host.
Now he will not speak because he is busy in talking with his friends. Manjot, you have raised your hand. Unmute yourself. Aurora Borealis. Aurora Borealis is the correct answer. You must write down your spelling carefully. Okay. Next is huge pieces of ice floating in the sea are called. Huge pieces of ice that are floating in the sea are called. Parneet Kaur of Fifth Pink. Unmute yourself. Mama, iceberg. Iceberg, very good. The answer is iceberg. So this is all about today's work. Next, I am going to share with you the answer key of these blanks. So I hope it is clear to everyone.